दोस्तों यहाँ पर ये दादी माँ टूटे हुए चाकू से नींबू काट रही होती हैं, मगर चाकू छोटा होने के कारण नींबू नहीं कट रहा था कि तभी पीछे से इनका बड़ा बेटा आ रहा होता है और चक्कू उठाकर देखता है तो बहुत छोटी थी। फिर वह एक आइडिया सोचता है और लकड़ी से कुछ बनाने लगता है। दोस्तों ये बंदा अपनी बूढ़ी माँ के लिए क्या बनाएगा जिससे इसकी माँ को दोबारा छोटी चाकू से नींबू काटना ना पड़े। दोस्तों अगर आप वीडियो देखकर समझ गए तो कमेंट करो, और अगर आप नहीं समझो तो हमारी तरह वीडियो के लास्ट में देख लेना। बट उसे देखने से पहले आपसे एक बात पूछनी थी, क्या आप भी इस बंदे की तरह अपनी माँ से बहुत ज्यादा प्यार करते हो? हाँ तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। दोस्तों अगर आप वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो और ना में यही लेगा आप अपनी माँ से प्यार नहीं करते हैं। और हाँ दोस्तों इसे कसम मत समझ लेना, फिर आप बोलते हो भाई ने तो कसम दे दिया। दोस्तों जरा वीडियो की तरफ भी ध्यान देते हैं। इस बंदे ने अपने माँ के लिए एक नींबू कटर को बनाया है, फिर ले जाकर अपनी बूढ़ी माँ को दे आता है और इसकी माँ खुशी से नींबू काटने लगती है। दोस्तों आपके दादी माँ का क्या नाम है कमेंट करके जरूर बताना।